हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू एके ऑनलाइन पॉइंट। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोगों के लिए सूचना लेकर आए हुए हैं कि नोटिफिकेशन जारी की गई, लेटेस्ट नोटिस निकल कर आ रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो, डाटा एंट्री ऑपरेटर का एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। टाइपिंग टेस्ट की डेट भी आ गई है, यानी कि टाइपिंग एग्जाम की डेट आउट हो गई है। तो ये कौन सी नोटिस निकल कर आई है और नोटिस में क्या क्या बातें बताई गई, सही और सटीक जानकारी आपको मिल जाएगी। आप वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। साथ में आपको बता देंगे आप लोग एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करे हुए, और डाटा एंट्री ऑपरेटर के साथ साथ किन वैकेंसीज का भी यहाँ पर एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया। फुल नोटिफिकेशन के जरिए पूरी बातें आपको बताएंगे, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। चलिए आपको ले चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख पा रहे हो, मैं नोटिफिकेशन पर आ चुका हूं और बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा ये नोटिस जारी की गई है। तो आप लोगों को पता होगा, बहुत पहले बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से एक वैकेंसी जारी की गई थी, जिसमें कि डाटा एंट्री ऑपरेटर, आंसू लिपिक, इन सभी की वैकेंसीज आई थी। तो उनका यहाँ पर एडमिट कार्ड जारी किया गया टाइपिंग टेस्ट एग्जाम डेट की। आप लोग देख पा रहे हो, यहाँ पर बताया जा रहा है कि सूचित किया जाता है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना द्वारा शामिल की नई दिल्ली शाखा हेतु प्रकाशित विज्ञापन संख्या इतना में अंकित कंप्यूटर ऑपरेटर पद के लिए एवं समिति कार्यालय पटना हेतु प्रकाशित विज्ञापन संख्या इतना में अंकित आंसू लिपिक और सह कंप्यूटर ऑपरेटर एवं डाटा एंट्री ऑपरेटर पद हेतु दिनांक 18/12/2019 को समेकित रूप में टाइपिंग टेस्ट का आयोजन, आप लोग देख पा रहे हो, टाइपिंग स्किल टेस्ट का आयोजन पटना स्थित विभिन्न केंद्रों पर 3 पालियों में निर्धारित किया गया है। तो यहाँ पर जो आपका टाइपिंग एग्जाम होगा वो 3 पालियों में लिया जाएगा। उक्त पदों पर आवेदन करने वाले अभ्यर्थी दिनांक 11/12/2019 से समिति के वेबसाइट बिहार बोर्ड online.bihar.gov.in से आप लोग वेबसाइट को अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। एप्लीकेशन नंबर और DOB प्रविष्ट कर डाउनलोड कर सकते हो। ठीक, एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ आप फिल करके अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। ठीक, 11/12/2019 से समिति की वेबसाइट। ठीक, तो आपका एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया 11 तारीख से। आप लोग एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा नोटिफिकेशन जारी की गई है। ये बेल्ट्रॉन डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए नहीं है, आप लोग इसको जरूर याद रखिएगा। ये बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अकॉर्डिंग जो वैकेंसी निकाली गई थी उनके लिए है। ठीक, तो आई होप दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।